हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? अब तक हम सीख रहे हैं व्यंजनों की एक से अधिक ध्वनियों के बारे में। तो हम पहुंचे हैं लेटर टी यानी अक्षर ट। तो टी से बनने वाला ट की ध्वनि में टी, चाय, टीचर, अध्यापक। टी से बनने वाला च की ध्वनि में फ्यूचर, भविष्य, पिक्चर, चित्र। टी से बनने वाला स की ध्वनि में स्टेशन, अड्डा, रेशन, राशन। वी से बनने वाला व की ध्वनि में वैन, गाड़ी, विक्ट्री, विजय। डब्लू से बनने वाला व की ध्वनि में वर्क, काम, वाश, धोना। एक्स से बनने वाला गज की ध्वनि में एग्जामिन, निरीक्षण करना। एग्जामिन यानी निरीक्षण करना। एग्जाम्पल यानी उदाहरण। एक्स से बनने वाला क्ष की ध्वनि में एक्सप्लेन यानी उदाहरण सहित कारण। एक्सपेक्ट यानी आशा करनी। वाई से बनने वाला य की ध्वनि में यार्ड, गज, यस, जी हाँ। वाई से बनने वाला आई की ध्वनि में बाय अर्थात से या द्वारा। स्काई यानी आकाश। वाई से बनने वाला ए की ध्वनि में मैं, मई, महीना, पे, देना, तनख्वाह। तो ये था दोस्तों आज का टॉपिक। इस टॉपिक के बारे में एक और वीडियो बनना रह गया है, वो कल बनाएंगे। तो ये इस टॉपिक के बारे में ख़त्म हो जाएगा कल। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और आसानी से पहुंच जाए। तो धन्यवाद दोस्तों। जय श्री कृष्ण, जय हिंद, जय भारत।